दोस्तों, आज ये लड़का घर में किसी को भी चैन से नहीं सोने देगा। इसकी बहन खर्राटे मार रही थी और भाई के हाथ लग गया काला पेंट। सबसे पहले उसने दीदी के पैरों के तलवों को ऐसा रंगा जैसे वो सीधे कोयले की खान से आई हो। उसने सोती हुई मम्मी के चेहरे पर भी काले रंग का नया मेकअप कर दिया। अब भाई ने असली गेम खेला। वो मम्मी को दीदी के कमरे में ले गया और बोला, मम्मी देखो, दीदी नींद में दीवार पर चढ़कर डांस कर रही थी। मम्मी ने जैसे ही दीवार पर पैरों के निशान और दीदी के काले पैर देखे, मम्मी चिल्लाई, अरे ओ महारानी, ये दीवार पर कौन सा जादू टोना किया है तूने? दीदी बेचारी नींद में उठी और जब खुद के पैर और मम्मी का चेहरा देखा तो उन्हें समझ ही नहीं आया कि ये सर्कस चल क्या रहा है। और जैसे ही मम्मी वापस मुड़ी, भाई ने दीदी के पैरों में गुदगुदी कर दी। दीदी उछलकर ऐसी गिरी जैसे हवा में उड़ रही हो।